हेलो गाइज, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक्निकल सौर्य में। तो गाइज आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि यदि आपके फ़ोन में कॉल आने पर रिंगटोन नहीं बज रहा है, चाहे गाइज आप लोग जो भी फ़ोन लिए होंगे सब में ये प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को मिलती है। तो गाइज आप लोग इस प्रॉब्लम को कैसे चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो चलिए गाइज मैं आप लोगों को बताता हूँ कि इसके लिए आप लोगों को क्या क्या प्रोसेस करना होगा। सबसे पहले गाइज आप लोगों को अपने सेटिंग्स एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद गाइज आप में इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद गाइज आप लोगों को यहाँ पर साउंड या फिर किसी में साउंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिखाता है, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद गाइज देख सकते हैं कि आप में यहाँ पर बहुत सारी ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो गाइज आप लोगों को अब सिंपली करना क्या होगा, यहाँ पर देख सकते हैं कि यदि आप लोगों का मीडिया बिल्कुल ऑफ होगा तो इस मीडिया वाले ऑप्शन को गाइज आप लोगों को यहाँ पर फुल कर देना होगा। उसके बाद गाइज आप लोग देख सकते हैं कि रिंग एंड नोटिफिकेशन वैल्यू दिखा रहा है, तो इसको आप लोगों को जो है बिल्कुल फुल पर कर देना होगा ताकि अगर रिंगटोन बजे तो आपको आसानी से सुनाई देगी। यदि गाइज आप लोग इस सेटिंग को कर लेंगे तो आपके फोन पर कॉल आने पर रिंगटोन सुनाई देने लगेगा। यदि गाइज इससे भी आप लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आप लोगों को अपने फोन को रिबूट मार देना होगा। यदि गाइज आप लोगों को अपने फोन को रिबूट मारने पर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो मैं आप लोगों को बताता हूँ कि इसके लिए आप लोगों को करना क्या होगा। इसके लिए गाइज आप लोगों को यहाँ से बैक आ जाना होगा। बैक आने के बाद गाइज आप लोगों को अपनी सेटिंग एप्लीकेशन पर कुछ टाइम तक टैप करना होगा। टैप करने के बाद देख सकते हैं कि ऐप इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन दिखा रहा है, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आप में इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद गाइज आप लोगों को यहाँ पर स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आप लोगों को आसानी से क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद गाइज देख सकते हैं कि यहाँ पर किसी में क्लियर कैच का ऑप्शन दिखाता है या फिर किसी में नीचे यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन दिखाता है। तो आप में यदि क्लियर कैच होगा तो आप क्लियर कैच कर दीजिएगा, यदि आप लोगों में क्लियर डाटा होगा तो आप लोगों को क्लियर डाटा कर देना होगा। देख सकते हैं कि मेरे में यहाँ पर क्लियर कैच दिया है तो मैं यहाँ से इसको क्लियर कैच कर देता हूँ। इससे आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी और आपके मोबाइल फोन पर कॉल आने पर आपका रिंगटोन बजने लगेगा। और यदि आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।